क्या आप भी अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से अपनी टाइपिंग स्पीड का पता लगाना चाहते हैं? तो जी हाँ, ये आप आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है टाइपिंग स्पीड। यहाँ पर आने के बाद आपके सामने यहाँ पर typingtest.com इस वेबसाइट में आपको आना है। इसके बाद आपको एग्री पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर कितने मिनट का टेस्ट देना चाहते हैं उस मिनट को सेलेक्ट करें। फिर आपको टेक्स्ट किस प्रकार का चाहिए उसको सेलेक्ट करें, फिर स्टार्ट टेस्ट यहाँ पे क्लिक करना है और आपका यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट देकर अपनी टाइपिंग स्पीड का यहाँ से आसानी से पता लगा सकते हैं। जब ये 1 मिनट कंप्लीट होगा तब आपके सामने सारी डिटेल आ जाएगी, आपने कितने वर्ड सही लिखे हैं, कितने गलत लिखे हैं और आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी है। ये सारी जानकारी आपको लास्ट में मिल जाएगी। तो इस तरह से आप इस वेबसाइट में आकर के टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं, अपना टाइपिंग स्पीड का भी पता लगा सकते हैं।